ये 5 साउंड इफेक्ट हर क्रिएटर के पास होने ही चाहिए। जितना इंपॉर्टेंट एक वीडियो के अंदर वीडियो की क्वालिटी है, उतना ही इंपॉर्टेंट एक वीडियो के अंदर साउंड इफेक्ट है। ये 5 साउंड इफेक्ट आपको मिलने वाले हैं बिल्कुल फ्री। सिंपल कमेंट कर दीजिए साउंड इफेक्ट, ये आपके डीएम में आ जाएंगे। ऐसी ही वीडियो टिप्स के लिए डू फॉलो मी।